हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्निकल सब्सक्राइबर। जी हाँ, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Redmi Note 8। इसके डिब्बे में आपको मिलता है सिम इंजेक्टेड 2 मैनुअल और बैक कवर, 10 वाट फास्ट चार्जर विद टाइप सी USB केबल एंड सिम इंजेक्टेड टूल। इसका डिस्प्ले है 6.3 इंच विद वाटर नॉच। जी हाँ, एक खास बात, इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 भी मिलता है। इसमें एक फिंगरप्रिंट सेंसर भी है और हाँ, ये बहुत फास्ट है। एक बात मैं भूल ही गया था, रेडमी वालों ने इसमें DUV आई कंफर्ट भी है दिया है। इसका कैमरा लाजवाब है। इसमें आपको मिलता है 4 कैमरा, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और दूसरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और तीसरा मिलता है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और चौथा मिलता है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। ये आपकी फोटो में 4 चांद लगा देगा, ऐसा रेडमी वाले कहते हैं। ये रही इसकी कुछ फोटो सैंपल। इसका फ्रंट कैमरा है 13 मेगापिक्सल का AI सेल्फी कैमरा। नीचे आपको मिलता है हेडफोन जैक और USB टाइप सी। और एक मजेदार की बात, 18 वाट फास्ट चार्जर को भी सपोर्ट करता है। इसमें आपको मिलता है Qualcomm स्नैपड्रैगन 665 और फिलहाल ये वर्क करता है MIUI 10 पे। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को टेक्निकल सब्सक्राइबर को सब्सक्राइब